नमस्कार पशुपालक साथियों, ये देख पा रहे हैं जी साहिवाल जो गाय, लंबाई ऊंचाई बेजोड़ अडर क्वालिटी ये देख पा रहे हैं। ये 2 मुठिया थन है। तो क्या कुछ जानकारी भाई साहब इसकी? तीसरे ब्यात में है जय सिंह भाई जी। और 2 दिन की ब्याई हुई है। हाँ। आज 1 जनवरी को हम वीडियो बना रहे हैं। तो ये 30 तारीख को बच्चा दिया था इसने। अच्छा अच्छा। हाँ, दूध कैपेसिटी इसकी रहेगी 15 से 16 लीटर जी। और रेट है मात्र नई साल के उपलक्ष्य में इसको एक छूट दी जा रही है कि 55,000 रुपये, केवल 55,000? ऐसे लोग जो 70-80 जो मांगते हैं 55,000 रुपये में जी। शुद्धि शरीफ न्याणे की। ये देखें भाई, पीछे से भी अडर देख पा रहे हो आप, बहुत ही बढ़िया कल्ला कल्ला थन है। ये देख लो, शुद्धि है बिल्कुल। साइड से ये देख लो जी थन, बहुत ही बढ़िया। कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पे चल रहा है जी, अपना संपर्क कर सकते हो।